हेलो गाइस, वेलकम टू माय चैनल कृष्णा ब्लॉग्स। आज कुछ नया है। आज तो अभी मैं अपना स्कूल का होमवर्क कर रहा था। वर्कशीट कर रहा था। अब हो गई है वर्कशीट, तो वीडियो ऑन किया मैंने। वीडियो ऑन करके अब आपको अभी नाश्ता करके आपसे मिलता हूँ। तो गाइस देखो, मैं अभी रेडी हो गया हूँ खाना वाना खा के। तो ऐसे वीडियो देखूंगा। वीडियो देख के आपसे मिलता हूँ। ये देखो, अभी मशीन चल रहा है। कपड़े भी निकालना है। अभी एक दो वीडियो देख के तो आपसे मिलता हूँ मैं आपसे। गुड बाय। हेलो गाइस, अभी मैंने वीडियो देख लिया। अभी मैं गलती क्लास ले रहा था मैं जूम पे। अभी आप देख लेना। इसके बाद आ जाए कि अभी मुझे पानी गिराना है। पानी गिरा से अभी मिलता हूँ पानी गिरा के। लोग देखो, अभी यहाँ तक मैंने कर लिया है। उसको यहाँ से स्विच चप्पल चंदी है क्या नाशे। अब पानी गिराना है मुझको बाइक लेते हुए। पहले हम यहाँ से खोलेंगे इसको। खुली निराश की घाट। खुल्ला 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 खुल्ला। नदी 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 बन जाती है। ये देखो, नदी आ गई हमारे। हेलो गाइस, कल थोड़ी लेट वीडियो आएगी। आज मुझे थोड़ा लेट करना पड़ेगा। कल थोड़ी लेट वीडियो आएगी, तो सॉरी सबके लिए। तो देख लेना, वीडियो कल थोड़ी लेट आएगी। आज की वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक कमेंट सब्सक्राइब करना ना भूले। गुड